हाय दोस्त, गुड मॉर्निंग। और आप लोग कैसे हो? आशा करता हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग जा रहे हैं, एक विशेष वीडियो बनने जा रहा है, जो आप लोग देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल और दिखाते हैं कहाँ जाएंगे और क्या होगा। आज बहुत खास वीडियो, यानी कि मुर्गा खसी करने के लिए जा रहे हैं। मतलब আমি এতিয়া মুৰ্গীখন লৈ আছোঁ। তো লৈখিনি আমি কেনে খাচী কৰিম, কেনে কৰা হয় চব আপোনাক দেখাই থাকিম মই ভিডিঅ'ত। यूट्यूब चैनल চাই থাকক আৰু স্কিপ নকৰিব, চাই থাকক। তো চলিए वीडियो शुरू करते हैं। আজি আমি যাই আছোঁ मुर्गी खाई কৰিবলৈ। আপোনালোকে চাই থাকক मोर वीडियो। तो दोस्त देख सकते हैं आज ये मुर्गा है मेरे साथ हाथ में। तो इसको आज इसको खसी करके लेके आएंगे। देखते रहिए। अभी ये मुर्गा खसी करने ले जा रहे हैं। गुड मॉर्निंग कहते, गुड मॉर्निंग। यहाँ पे मेरा दोस्त चाय पी रहा है मॉर्निंग में, देखिए हाफ पैंट में। और आप लोग तो दोस्त अभी हम लोग जा रहे हैं मुर्गा लेके खसी करने के लिए। मेरे साथ दोस्त भी मिल गया, बाइक ड्राइविंग में है। अभी गांव की गली से हम लोग निकल रहे हैं और जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हम लोग गांव से गली गली होके जा रहे हैं और मैं पीछे बैठ के वीडियो कर रहा हूं और आप लोग मेरा वीडियो का आनंद लेते रहिए और रोड का भी नज़ारा दिखाता रहूँगा आपको। और देखिए कहाँ से कैसे जाएंगे और बाकी तो कुछ क्या बताऊं, बस नया अभी यूट्यूब चालू कर रहा हूं। बाकी आप लोग का प्यार मिले और आगे भी चलता रहेगा मेरा यूट्यूब चैनल। तो चलिए वीडियो का आनंद लेते रहिए और मुस्कुराते रहिए मेरे प्यारे दोस्त। ये गाँव का नाम सुनमुनी है और हम लोग अभी मॉर्निंग सुबह में निकल गए। तो यहाँ झरना, ये पानी हमेशा 12 महीने में 36 महीने यहाँ रहता है पानी। तो खाल्टो पता तो सब ये ब्रिज बन रहा है, गाँवले ब्रिज। बहुत खतरनाक कंडीशन है यहाँ का, गाँव का हालत आप लोग देख सकते हैं। यहाँ का नज़ारा था मॉर्निंग। ये देखिए सूर्य अभी उदय हो गए। ये यहाँ का लक्ष्मी मंदिर है, लक्ष्मी मंदिर है ये लक्ष्मी मंदिर है यहाँ का। ये जो काली पूजा में शायद यहाँ पूजा होता है। रात में हुए अभी हम देखिए गाँव का पूरा फ्रेश मॉर्निंग देसी शुद्ध हवा देता है यहाँ। आप देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल। और जो भी अब तक देखते हैं लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कंजूसी मत करिए और एक बार घंटी दबा दीजिए, लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब भी कर दीजिए, लाल बटन वाला। विकास अधिकारी शहर भी ब्लॉग जागे। तो अभी हम लोग पहुँचने वाला है। अभी दिखाएंगे एक खतरनाक, जो मुर्गा को खसी कैसे करेंगे। वो भी खसी करने वाला कोई लड़का नहीं, एक लड़की है जो तगड़ा, मतलब यहाँ का बोर जो आदमी होता है बहुत साहसी और बहुत खतरनाक होते हैं। काट पीटने के लिए सबसे आगे तेज रहते हैं। आप लोग देखते रहिए यहाँ का नज़ारा। তামোল বাগান খুব বেশি, এই তামোল বাগান চাই থাকক আপোনালোকে। ৰাস্তাখন একদম মানে গাঁৱলীয়া ৰাস্তা, সেইকাৰণে এতিয়ালৈকে পিছ হোৱা নাই। ইয়াতে খেতিও খুব হয়। এতিয়া খেতি এতিয়া আমি लेफ्ट राइट लो, में गियर बंद हो गया दोस्त। আমি এতিয়া
খাই কৰা ঘৰলৈকে আহি পালোঁ জাষ্ট 10 আছে মোৰ যাইখিনি দেখাম এতিয়া কেনেকুৱা হয় কি হয় চাম পাম নে নেপাম মানুহজন। तो हम लोग जैसे दीदी के घर में पहुंचे तो आप लोग देख सकते हैं देसी दारू कैसे बनाते हैं। जो बन्नी मतलब बन्नी चावल जो कहते हैं, उसी चावल का यहाँ पे देसी दारू जो देसी अनुष्का से जो बनाया जाता है देसी दारू, अपना बोरो दीदी अपने घर में चावल के दारू बना रही है। देखिए भाई, और आनंद लेते रहिए देसी दारू का। हमारे संप्रदाय में पूरा लोकल देसी दारू बनता है, देख सकते हैं आप लोग। हमारा बोरो बाबजी এখন ঘৰত এতিয়া আমি খোৱাইটো কৰিম মুৰ্গীৰ। ये मेरा दोस्त ओम प्रकाश भट्टराई, हाई कर दो एक बार। अभी अपना दादा मुर्गा निकाल के खसी करने के लिए रेडी तैयार हो रहे हैं। तो आप लोग देखते रहिए नज़ारा। अभी मुर्गे को जो इसका जो बीच का पार्ट काटा जाएगा, इसका जो बाल है वो निकल रहे अपना दादा। साइडत आमार বাইদেউ ৰেডি হৈ আছে খাই কৰিবলৈ। আমাৰ দাদাই খাই নকৰে, এতিয়া মাইকীজনে দাদাৰ মাইকী মানে আমাৰ বৌ বাজাই মানে খাই কৰিব। আমি বাজাইক হেল্প কৰি আছোঁ। এতিয়া চুলি তুলি চব ওলাইখিনি তাৰপিছত এতিয়া কাটিং হ'ব। মাজত কাটিং কৰা কেনেকুৱা প্ৰচেছটো আপোনাক দেখাই থাকিম। আপোনালোকে এনজয় কৰি থাকক, উপভোগ কৰি থাকক মোৰ ইউটিউব চেনেল। যদি ছাবস্ক্ৰাইব লাইক কৰা নাই প্লিজ লাইক আৰু ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব। বিকাশ অধিকাৰী ব্লগ CRPF যাইখিনি তো এনজয় কৰি থাকক মজাং ভিডিঅ'। दीदी डॉक्टर आ गई खसी करने के लिए। खसी करने के लिए एक बिलेट और एक धागा सुई, उसके बाद हल्दी की तो हल्दी ना दवाई। हाँ तो शायद हो आपने केने खाई हो। ऐसा कि तैयार काटिंग हो मादर पूरा घूमे ना। तो आप लोग देखते रहिए। दीदी हमारा यानी कि जो साथ में बैठे हैं उसके हस्बैंड है, और साथ में अपना दीदी मतलब हमारा सिस्टर, जो अभी मुर्गे के जो लास्ट जो वहाँ से लेटरिंग करने का नज़दीक का जो पार्ट है उसको काट के ब्लेड से कैसे जो काट के उसको जैसे ऑपरेशन होता है मेडिकल में, उसी तरह ऑपरेशन करके उसका जो अंदर का जो लड़का या मतलब मुर्गा का जो अंदर का पार्ट से निकल के उसको खसी कर रही है। और खसी करने के बाद क्या होगा क्या नहीं होगा देखिए। और फिर ये लास्ट में खसी करने के बाद फिर सिलाई भी करती है अपना दीदी, बिल्कुल आसानी तरीक़ा से और देसी शुद्ध जैसे देसी तरीक़ा से कर रही है। ये जो करने के लिए साहस तो पक्का होना चाहिए। तो जैसे देखिए कैसे अंगुली ढाल के अंदर से उसका जो हमारा অসমত গুটি বুলি কয় গুটিখন ওলাই আছে, আৰু এতিয়া লাষ্টত গুটিখন কেনেকুৱা সেইটোও দেখাই আছোঁ। আপোনালোকে চাই থাকক মোৰ ইউটিউব চেনেল বিকাশ অধিকাৰী। এতিয়ালৈকে যদি ছাবস্ক্ৰাইব কৰা নাই প্লিজ যাইখিনি ছাৰ্চ কৰিব ইউটিউবত বিকাশ অধিকাৰী ব্লগ CRPF বুলি, আৰু ছাবস্ক্ৰাইব লাইক কমেণ্ট কৰিব। নিশ্চয় আপোনালোকক মই আৰু ভাল ভিডিঅ' দিম বুলি আশা কৰোঁ। যদি আপোনালোকে মৰম আৰু শ্বেয়াৰ কৰি থাকে মই আগলৈ যাব পাৰোঁ। এইটো চাব পাৰে হালধি এখন গুটি ওলাই গ'ল, আৰু এখন गुटी আছে ভিতৰত। आप देख सकते देखिए हमारा बोरो जो जाति के जो थे ना दीदी, कितना खतरनाक दिखाई दे रहा है। देखिए
कितना शांत तरीका से मुर्गा को खसी कर रही है दीदी। ये मुर्गा हो गया खसी, अभी इसको छोड़ रही है दीदी। अभी इसको जो इसको खसी करने के बाद अभी जो इसका माल मटेरियल जो होते है हल्दी, हल्दी इसके पीछे लगाया जाएगा। हल्दी वल्दी लगा के फिर इस मुर्गा को छोड़ दिया जाएगा। फिर उसके बाद दूसरा मुर्गा फिर सेम तरीका से जैसे ये जो किए खसी सेम उसी तरीका से दूसरा भी खसी किया जाएगा। और इतना मज़ा आएगा कि ये खसी करने के बाद कम से कम 1 साल बाद इसको काट के खाएंगे तो खाने में एक तो बहुत मज़ा आएगा, बहुत टेस्टी। চাই থাকক এতিয়া এখন হৈ গ'ল আৰু এখন আছে মুৰ্গী। ইয়াৰ পিছত আৰু এটা কৰিম, দুটা মুৰ্গী লৈ আহিছিলোঁ আমি। নেক্সট মানে নেক্সট মুৰ্গীখন এতিয়া খাই পাৰিবলৈ বাইদেৱে তাৰ নোমখন ওলাই আছে। নোমখন ওলাইখিনি যেনেকৈ আগত কাটিং কৰিছিল সেইদৰে আকৌ ইয়াৰ কাটিং কৰিখিনি আৰু চিলনি তিলনি কৰিব আৰু চব ছাকচেছফুল আকৌ হ'ব বুলি আশা কৰোঁ এইখনো মুৰ্গীৰ। जो आप दिखाई दे रहा है जो सिलाई जो हो रहा है खसी करने के बाद, ये जो सिलाई जो सुई धागा है, धागा अपने आप जब जैसे ये सूखने लगेगा उसे ऑटोमेटिक धागा भी टूट जाएगा। जैसे अपना होता है, मतलब समझ रहे होंगे मैं क्या बोल रहा हूँ, उससे अपने आप टूटने लगेगा। अगर किसी को भी खसी करना है तो कुमारपाड़ा यानी चीसापानी कुमारपाड़ा बांसखार डिस्ट्रिक्ट मतलब तामापुर डिस्ट्रिक्ट में आप लोग आ सकते। दीदी के घर में बिंदास बढ़िया से खसी किया जाएगा इस मुर्गे को, कोई भी मुर्गे को। যদি কোনোবা আমাৰ অসমৰ ইফালে খাই কৰিব মন আছে, ইচ্ছা আছে, আনিলেও হ'ব নে কি বাইদেউ? পুৰা ভালকৈ কৰি দিব আৰু খাইখিনি চাওক কেনেকুৱা টেষ্টি, বহুত ভাল লাগে। এক বছৰত হ'লে আৰু ভাল ন? জানুৱাৰীত কৰে না এনে খাই কেতিয়া কৰিলে ভাল? মাইকে করে অঁ বহুত আছিল আমার ডাঙা ডাঙা অঁ এই নাযায় 12টা মুরগি 17,000 পাইছি। 400 কেজি? লেংরা হয়েছিল অলপমান ডাকিলে হৈ যায়, বেছি ডাঙৰ হ'লে দুখ পায়। यानी दीदी का मतलब है जब मुर्गा डाकने लगेगा तभी खसी करने के लिए लाना जरूरी है, जल्दी से जल्दी। ये भी हो गया मुर्गा भी खसी। हाँ साग, ये तगड़ा मुर्गा था, पूरा एकदम करते ही खड़ा हो गया। खाई करा बेसिए নহয়, बस 100 টাকা এটা মুরগির মাত্র 50 টাকা করে। যদি কোনোবাই কৰিব ইচ্ছা আছে খাই মুরগি আনিলে হল। কুমাৰপাৰা চিচাপানী বুলি কয় আমাৰ বাইদেউৰ ঘৰ। বাইদেউ বহুত ভালদৰে, আমি আগতে বহুত বাৰ কৰি লৈছিলোঁ, কমচে কম সেইদিনা খালোঁ মুৰ্গী, যোৱাকালি খালোঁ। 4 কেজি 5 কেজি মান হয়। এই চাওক বাইদেউ, এতিয়া আমাৰ হৈ গ'ল খাই কৰা। এতিয়া আমি ঘৰলৈ যাম।
तो अभी हम लोग निकलने के लिए रेडी हो गए, अभी चलते हैं दे बता जाओ। हाँ दे दे खुलुङ भाई दे बोल এতিয়া আমি ওলালোঁ ঘৰলৈ। ঘৰৰ কাৰণে হৈ গ'ল আমাৰ হাই চাই কৰা। এতিয়া কমচে কম 1 বছৰ থ'ম মুৰ্গীখন। 1 বছৰ থোৱাৰ পিছত এতিয়া कमसे कम 1 केजी मान আছে मुर्गी। तो पिछत उसके बाद जब 1 साल रखेंगे खसी करने के बाद फिर ये मुर्गा का सब 4 केजी मैक्सिमम, कम से कम 4 केजी बनेगा। फिर 5 केजी 6 केजी जितना टाइम तक रखेंगे उतना टाइम खाने में मज़ा आएगा। पूरा तेल ही तेल होता है, जैसे बकरे में तेल रहता है वैसे ही तेल होता है। और खाने का स्वाद तो मत पूछिए, और बनाने के ऊपर भी डिपेंड करता है कितना स्वाद बनता है। लेकिन हम लोग जो बनेंगे 10 मिनट में, और आप लोग मेरे वीडियो देख रहे हो और जैसे मुर्गा का खसी किया हुआ जो निकाला दीदी ने, कितना मेहनत से निकला, कितना मेहनत होता है वैसे मेहनत यूट्यूब में भी वीडियो बनाने में होता है। तो प्लीज़ कंजूसी मत करिए, लाइक और सब्सक्राइब करिएगा प्लीज़ मेरे दोस्त। आप लोग का प्यार मेरे लिए बहुत मायने रखेगा और मेरे को बहुत आगे भी ले जा सकता है अगर आप लोग प्यार देते रहेंगे यूट्यूब में। और शेयर भी करते रहिएगा पूरा चारों तरफ। तपाईँहरूले हेर्नुभयो होला अब हाम्रो खसी गरेको कुखुरा कसरी खसी गरियो। त बाँकी अब अहिले त देखाउन सकिँदैन, अब खुला भएको एकैचोटि। कमसेकम 1 वर्ष पछाडि फेरि म यसको खसी गरेको कुखुराको फेरि भिडियो तपाईँहरूलाई दिन्छु। तो चलिए वीडियो का मजा लेते रहिए, आनंद उठाते। टाटा बाय बाय, मिलते थोड़ी देर बाद। दोस्तों अभी वीडियो यहीं तक है। तो जो भी देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और यूट्यूब वीडियो, तो कैसे लगा आप लोग का वीडियो यहाँ जो मुर्गा का खसी किया हुआ, प्लीज़ कमेंट में बताइएगा। और जो भी मेरा अगर इंस्टाग्राम में फॉलो करना चाहते, इंस्टाग्राम देखना चाहते तो डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दिया हुआ, अपना इंस्टाग्राम भी चेक कर सकते हैं। और बाकी वीडियो यहीं तक था। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय। अगली वीडियो में मिलते हैं।